चलो दिखाता हूँ जेसीबी से कैसे खोदते हैं। ये जेसीबी आया है, जेसीबी देखो, ये जेसीबी वाले तुम अच्छे से खोदो और मिट्टी वहाँ डालो। उठाओ उठाओ उठाओ, हाँ बकेट से निकालो, हाँ ठीक है, लेके जाओ। ओके, अपने राइट साइड में डालो, ठीक है उठाओ, बकेट फुल करके उठाना। ओ नो, ओ नो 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 नो, नीचे मत डालो, ऊपर उठाओ, तुमने नहीं उठाया ऊपर। अब बकेट से धो लो, पानी डालो, हाँ बकेट से डालो। क्या डाल रहे हो तुम? नमक डाल रहे हो? नो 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 नो, गड्ढे में नहीं डालना था नमक, तुमने गलती कर दी। अब मारूंगा जेसीबी से तुमको, इसी से देखो कैसे। बेवकूफ़ आदमी, तुमको नहीं मालूम। अरे ये क्या कर रहा है? फिर से नमक डाल रहा है गड्ढे में। अरे ये क्या डाल रहा है? ये तो बोरी से कोयला डाल रहा है, देखो कैसे। अरे नो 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 नो, मत डालो मत डालो, बंद करो मुँह बंद करो, हाँ बंद करो, उठाओ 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 उठाओ, उसको पूरा उठा लो, हाँ हटा दो। अरे जेसीबी वाले, रुक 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 रुक, मट्टी मत डालो, रुको, अभी वेट करो, इंतज़ार करो। वो इसमें क्या है देखते हैं, चलो। अच्छा इसमें तो बोरी है, बोरी में भरा हुआ है। क्या भरा है आओ देखते हैं, चलो आओ। अरे जेसीबी वाला तुम चलाओ जल्दी जल्दी। अरे ये अंकल क्या कर रहा है इस बोरा में भर के बकेट में? अच्छा बोरा में ये दिखा रहा है, क्या दिखाओ इसका? अरे इसकी तो पाइप फटी हुई है देखो। अरे ये तो कोयला डाल रहा है, कैसे कोयला डालोगे बे? हटाओ, नो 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 नो, अयोजमा, बकेट डालो, उठाओ, डालो डालो डालो, ओके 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 ओके, डालो डालो बकेट डालो। और वो तो खड़ा हो गया है अभी, ये भी उठा मट्टी, हाँ उठाओ उठाओ उठाओ, ओके उठा लो, पूरा उठाओ, उठा लो, हाँ वाह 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 वाह, क्या बात है, ये तो पूरा उठा रहा है। और ऊपर उठाओ, और ऊपर उठाए, और डालो, हाँ डाल दो पूरा मट्टी, पूरा। अरे हटो नहीं तो लग जाएगा जेसीबी, हटो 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 हटो, पूरा हटो, इधर से हटो, पूरा हटो, तो पूरा जेसीबी वाला बैठेगा तुमको। उठाओ, अरे दीवार मत गिराना, वो पत्थर उठा रहे हो, पत्थर मत उठाना। अरे पत्थर को डालोगे, ठीक है डालो डालो, उठाओ पत्थर उठाओ। अरे जेसीबी वाले तुमको पत्थर उठाना नहीं है, अरे तो पत्थर को गिरा दिया ऊपर से, टूट जाएगा, तुमको तो आता ही नहीं है उठाना। लो मैं दिखाता हूँ तुमको कैसे उठाते हैं, आ जाओ इधर, उठाओ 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 उठाओ। ओ नो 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 नो, बहुत गिर गया है, बहुत गिरा हुआ है, दिखाओ कैसे, हाँ दिखाओ दिखाओ, हाँ डालो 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 डालो, मट्टी डालो, अच्छे से डालो, हाँ वेरी गुड गुड, वाओ यार, डिशुम मारो मैंने तुझे, डिशुम डिशुम हट जाओ हट जाओ। अरे जेसीबी से तोड़ेगा, मत तोड़ो, चलने दो उसको। अपने को तोड़ो मत, यस अच्छा है, जाने दो, पूरा डालो, हाँ उधर डालो उधर डालो, हाँ डालो उधर, तुमको डालना नहीं आता है, कहीं भी डाल देते हो, डालो, ठीक है डालो, डालो ठीक है, उठाओ उठाओ, खींचो खींचो और खींचो, खींचते जाओ, डालो, खींचो जेसीबी वाले खींचो, हाँ आगे बढ़ाओ जेसीबी, आगे बढ़ाओ जेसीबी वाले को, देखो कैसा चलाता है जेसीबी, देखो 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 कैसा चलाता है, खींचो इसको, खींचो, हाँ अरे हटो उधर से नहीं तो लग जाएगा तुम्हारे को, हटो हटो हटो, उठाओ बकेट में डालो, उठाओ, ये उठ रहा है, वाह वाह, उठा लिया, हा हा हा, ओ उठा लिया कैसे